एक बिल्ली अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने निकली। दूर उसे एक हरा भरा खेत दिखा जहां ताजी सब्जियां उग रही थीं। लेकिन रास्ते में एक नदी थी। बिल्ली ने हिम्मत नहीं हारी। वह पानी में सावधानी से तैरती हुई दूसरी तरफ पहुंची। खेत में जाकर उसने कुछ सब्जियां इकट्ठी की और फिर से नदी पार की। घर पहुंचते ही उसके बच्चे खुशी से उछल पड़े। माँ के प्यार और हिम्मत ने उन्हें भूखा नहीं सोने दिया। इस तरह बिल्ली ने साबित कर दिया कि एक माँ अपने बच्चों के लिए किसी भी बाधा को पार कर सकती है। ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।